Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. And yes, ये वही सिल्वर है जो 2018 में बाबर शेख को गिव अवे गिफ्ट के तौर पे मिला था। अल्हम्दुलिल्लाह। भाई तेरे बकरे को देख माशाल्लाह से। आओ लेके आओ सामने। हाँ आपका बकरा है भाई, जिधर लेके जाना है लेके जाओ। लेके जाओ, थोड़ा खेलो, मजा आएंगे। दरवाजा बंद कर। तू देख रहा माशाल्लाह चेंजेस कितने हैं। और माशाल्लाह से जो भी आपने चेंजेस देखा बिफोर एंड आफ्टर में, ये अप्रॉक्सीमेटली 8 से 9 महीने के बीच के हैं। अरे मजा आ रही है बाप। माशाल्लाह क्वालिटी एट इट्स बेस्ट। रुबाब, लटकन, गुलाबीपन, सिक्के, कलर कॉम्बिनेशन, लेंथ, ब्यूटीफुल, आउटस्टैंडिंग माशाल्लाह। मेरा मकसद हमेशा ये रहा है कि एचडी फार्म से जो भी बकरा निकले टॉप ऑफ द लाइन, टॉप क्वालिटी हो, चाहे वो आप परचेज़ करें या चाहे वो आपको गिव अवे में मिले। अल्हम्दुलिल्लाह। और करंटली ये बकरा ऑन सेल है। यस, आप सब लोगों ने सही सुना, ये बकरा आप चाहें तो डायरेक्टली बाबर को व्हाट्सअप करके इसे ख़रीद सकते हैं। करंटली माशाल्लाह ये 4 दांत पे है, 38 इंच हाइट, 75-80 kg अप्रॉक्सीमेटली। 2019 के लिए रेडी है, बट अगर आप 2020 के लिए रखें तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनेगा इंशाल्लाह। इसको छोड़ के 2019 और 2020 के लिए भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फार्म पे 20 से 25 टॉप नॉच क्वालिटी कोटे अवेलेबल हैं, जो आप आके लाइव देख सकते हैं। तो मेरा भाई बता, तेरे को तेरा गिफ्ट कैसा लगा? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जैसा पहले था 4 महीने में डिफरेंस आया? हाँ डिफरेंट है भाई, बहुत डिफरेंट। मजा आई पहली बार देख के? पहली बार लाइव देख रहा है भाई तू। और माशाल्लाह से जैसा 4 महीना पहले था बहुत बदली हो गया है माशाल्लाह। रुबाब, लटकन, साइज माशाल्लाह। अब से ईद तक इंशाल्लाह एवरी फ्राइडे और ट्यूसडे आपको एक नई वीडियो देखने मिलेंगी हर बकरे की जो ऑन सेल होगा इंशाल्लाह। एंड एट लास्ट, thank you very much for watching this video and be in contact. Take care.